देश भर में बच्चों की सेहत को लेकर माता पिता टेंशन में हैं। मध्य प्रदेश और राजस्थान में दवा ही बच्चों की जान ले रही है। ठीक करने वाली कफ सिरप बच्चों को बीमार कर रही है। एमपी के छिंदवाड़ा में अब तक 9 बच्चों की जान जा चुकी है और बच्चों को नेक्स्ट्रो डीएस और कोल्ड्रिफ कफ सिरप दी गई थी। दवा के पीने के बाद बच्चों की तबीयत अचानक बिगड़ गई और मौत हो गई। रिपोर्ट में सामने आया कि किडनी फेल हो गई है दर्शकों।